गालियों के शोर और तालियों की गड़गड़ाहट के बीच नमस्कार, मैं रविश कुमार बोल रहा हूँ। ये आवाज़ हम सब की जानी पहचानी है। जो उन्हें गाली देते हैं वो भी बखूबी जानते हैं कि रविश कुमार बोल रहा है, और जो उनसे खुश होते हैं उनके प्रोत्साहन के लिए वो ताली बजाते हैं। बेशक इस अवार्ड का मिलना, बेशक उनको ये अवार्ड मिलना, उन गरीब दबे कुचले मजलूम लोगों की आवाज़ को अवार्ड मिलना है, जो बोलना तो दूर, मौजूदा हालात में वो ऐसा सोचने को भी डरते हैं, क्योंकि मौजूदा सरकार आपकी ज़बान को दबाने की हर मुमकिन कोशिश करती है। ऐसे में रविश कुमार जैसे पत्रकार को सम्मान मिलना, उन सभी लोगों को सम्मानित करना है, पूरे भारतवर्ष को सम्मानित करना है। मैं तहे दिल से उनका बधाई देता हूं और उम्मीद करता हूं कि रविश कुमार जैसे और लोग सामने आएंगे और चाटुकारिता जो पत्रकार में जो आए हैं और जो चाटुकार पत्रकारिता करते हैं, उनको ये समझने में मजबूर होना पड़ेगा कि उनके दिन, भले ही उनके अच्छे दिन आज हों, लेकिन दुनिया उन्हें अच्छा नहीं कह रही है। यकीनी तौर पर उनको नदामत होगी, शर्मिंदगी होगी और ख़ुद से उनको घृणा महसूस होगी। तो मैं फिर धन्यवाद अदा करता हूं रविश कुमार को, उनको मुबारकबाद देता हूं। मैं फिर से उनको धन्यवाद और बधाई का पात्र समझता हूं, श्री रविश कुमार को, जिन्हें सम्मान मिला है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।